तो कैसे हो मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और यहाँ पे देखिए हमारे पास ये लॉजिटेक का कीबोर्ड है। तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड तो नहीं है, मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, लेकिन मैकेनिकल जैसा फील आएगा आपको। तो ये मॉडल नंबर है इसका G2103। तो इसका अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है मुझे। तो इसका वो लाइट स्पेक्ट्रम वगैरह कैसे चेंज करते हैं, इसमें डिफरेंट स्पेक्ट्रम्स हैं, मूड्स हैं, तो वो चेंज करना नहीं आता है मुझे। तो मैं यहाँ पे ऐप में भी लॉग इन करके आपको दिखाऊंगा कि जो लॉजिटेक का ऐप आता है इसको कंट्रोल करने का, उसमें भी दिखाऊंगा कैसे आपको सेटिंग्स वगैरह करना है। तो पहले मैं इसका अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो ये देखिए अभी हमारे पास पूरा सील पैक आया है, आज ही डिलीवर हुआ है मेरे घर पे ये, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो पीछे से कुछ ऐसा दिखता है और आगे का कुछ इस तरह का लुक है इसका। काफ़ी अच्छे पैकेजिंग के साथ आया था। तो यहाँ पे पैकेजिंग अमेजोन वालों की तरफ से आया था, तो पूरा मैंने यहाँ पे हटा दिया है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हम इसे ओपन कर चुके हैं। ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का ये आता है लुक, जैसे आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको रिस्ट सपोर्ट भी मिल जाता है यहाँ पे, मतलब जो आपका हैंड होता है उसको कैसे आपको यहाँ पे रखना है, तो उसको हम लोग बेसिकली रिस्ट सपोर्ट बोलते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कीबोर्ड को निकाल लेता हूँ। तो ये वायरलेस कीबोर्ड नहीं है, ये वायर्ड कीबोर्ड है। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का ये बॉक्स में आता है। तो इसके साथ में हमको एक लॉजिटेक का यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टिकर देखने के लिए मिल जाएगा, आप इसे लगा सकते हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ पेपर वर्क वगैरह है, तो इसको कैसे इंस्टॉलेशन पूरा करना है यहाँ पे देख पाएंगे आप लोग। तो ये सब है। तो इसको हम लोग साइड में रखते हैं और चलते हैं हम अपने कीबोर्ड की तरफ। तो ये देखिए हमारा कीबोर्ड यहाँ पे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो वायर है यहाँ पे, इसको हम लोग ब्रेडेड केबल तो नहीं बोल सकते हैं, लेकिन ये नॉर्मल केबल है। तो ये ब्रेडेड नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी स्ट्रांग है और काफ़ी नॉर्मल केबल जो आता है माउस के केबल, उससे भी ये थोड़ा मतलब थिकनेस ज़्यादा है इसका। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं 1.5 मीटर का शायद इसका लेंथ है केबल का, एग्जैक्ट तो नहीं पता मुझे। तो इतना लेंथ इसका है। और यहाँ पे ये हमारा कीबोर्ड है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग, मैं इसको ऊपर करके आपको दिखा रहा हूँ, पता नहीं आप लोगों को दिख रहा होगा कि नहीं, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो चलिए मैं इसका कवर निकालता हूँ। और पीछे से देखिए कुछ इस तरह का ये दिखता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो देखिए हम इसको अनरैप कर चुके हैं। अनरैप करने के बाद देखिए ये आपका कुछ इस तरह का दिखता है, जैसे कि यहाँ पे आपको मेरे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का यहाँ पे मीडिया कंट्रोल बटन्स भी मिल जाएंगे आपको। तो ये सब मीडिया कंट्रोल बटन्स हैं। और यहाँ पे देखिए इसको आप ब्राइटनेस वगैरह कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें सब पहले से ही यहाँ पे इनबिल्ट दिया गया है कीबोर्ड में। आपको एक्सटर्नली कहीं से जाके करने की ज़रूरत नहीं है, जो विंडोज़ होता है। तो ये इसमें लाइटअप वगैरह सब आते हैं। तो यहाँ पे देखिए कीबोर्ड का मैं यहाँ पे आपको साउंड सुना देता हूँ कीबोर्ड का। तो कुछ इस तरह का साउंड आपको आएगा जब भी आप गेम वगैरह या टाइपिंग वगैरह करते हैं। तो यहाँ पे देखिए रिस्ट सपोर्ट जो है ये तो मतलब आप इसे डिटैचेबल नहीं है, आप इसे निकाल नहीं सकते हैं, ये आपका फिक्स्ड है, इसी के साथ में आता है। और यहाँ पे देखिए बिल्ड क्वालिटी तो मेरे हिसाब से उतनी भी अच्छी नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से प्लास्टिक मतलब हार्ड प्लास्टिक बिल्ड है ये। तो पूरा स्टील बिल्ड नहीं आता। बहुत सारे कीबोर्ड मैंने देखे हैं, मतलब इतने ही रेंज में आपको पूरा स्टील क्वालिटी वाला जो फिनिश आता है वो यहाँ पे मिल जाता है। तो ये हमारा पूरा प्लास्टिक है। और यहाँ पे मीडिया कंट्रोल डेडिकेटेड पूरा यहाँ पे दिए हैं, कीबोर्ड्स वगैरह दिए हैं, सब कुछ यहाँ पे परफेक्ट है। तो मैं इसे पहले एक बार ऑन करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका जो लाइटिंग है वो कैसे दिखता है आपको। तो यहाँ पे मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ अपने पीसी के साथ। तो देखो भाई हम लोग यहाँ पे अपना जो लॉजिटेक का G2103 जो कीबोर्ड है उसे यहाँ पे कनेक्ट कर चुके हैं। तो नॉर्मली आपका इस टाइप में रहेगा। अगर मान लीजिए इसमें क्या क्या होता है कि यहाँ पे देखिए कुछ बटन्स हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको एक बटन मिलेगा ये ब्राइटनेस का। तो इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे मतलब ब्राइट लाइट की तरह, तो आपका जो मतलब जो लाइटिंग है वो बंद हो जाएगा, और क्लिक करेंगे तो ऑन हो जाएगा। और इसके साइड में एक और बटन में देखिए, इसको बोलते हैं हम गेमिंग मोड। तो इसको जब ऑन कर देंगे आप, तो आपका बेसिकली क्या होता है, यहाँ पे देखिए विंडोज़ बटन वगैरह। अभी मैं अपने स्क्रीन पे इसको देखिए ऑफ कर देता हूँ मैं पहले। अभी भी देखिए मैं यहाँ पे विंडोज़ स्क्रीन पे हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग। तो अभी हमारा जो विंडोज़ का मेन्यू है वो यहाँ पे क्लिक करने पे आ रहा है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब जैसे ही देखिए यहाँ पे मैं इसको गेमिंग मोड को ऑन कर दूंगा, तो जब गेमिंग मोड में आप रहते हैं तो कभी कभी गलती से आपका जो ये विंडोज़ की है दब जाता है, तो आप डेस्कटॉप पे आ जाते हैं जो होम स्क्रीन है। तो यहाँ पे देखिए गेमिंग मोड ऑन करने के बाद यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा कोई भी की यहाँ पे काम नहीं करना है। तो ऐसा नहीं है कि ये गेमिंग मोड आप इसे सेट नहीं कर सकते हैं, आपको मतलब इसमें कोई भी जो
अगर कोई भी बटन आप वगैरह डिसेबल करना चाहते हैं, कोई भी कीज़ डिसेबल करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं इसे अनेबल करना, कोई भी कीज़ यहाँ पे आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो ये है हमारा बाय डिफ़ॉल्ट है ये, इसमें आप कोई भी चेंजेस वगैरह नहीं कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह का है जो हमारा 2103 है। अब हम लोग सॉफ्टवेयर की तरफ चलते हैं और यहाँ पे दिखाते हैं आपको कितने कलर मोड्स मिलते हैं और कितने कैसे आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग अपने स्क्रीन पे हैं। स्क्रीन पे आने के बाद पहले देखिए मैं यहाँ पे जाके अपना जो लॉजिटेक का यहाँ पे हमारा जो लॉजिटेक का जी हब है उसे हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है कहाँ से डाउनलोड करना है तो आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का ये दिखेगा जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो हमारे पास G402 माउस है और G2213 है यहाँ पे। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा कस्टमाइज़ करने के लिए। अब यहाँ पे देखिए आपको डिफरेंट इफेक्ट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो मैं यहाँ पे कीबोर्ड के साथ साथ मैं आपको इफेक्ट्स भी दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे अपना लाइट बंद कर देता हूँ तभी आपको शायद क्लियर दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का ये हमारा जो डिफ़ॉल्ट इफेक्ट हुआ आएगा। तो लाइट बंद करने के बाद देखिए नाइट मोड आपको ऐसा दिखेगा। अभी चलिए मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ सेटिंग्स वगैरह चेंज करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कैसे दिखता है ये। तो यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन है आपका प्रीसेट। आप जैसे यहाँ प्रीसेट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए फिक्स का ऑप्शन है। तो ये हमारा जो लाइट है कांस्टेंट है, इसको कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। आप जैसे यहाँ पे देखिए साइकिल के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो हमारा जो कलर साइकिल्स है वो यहाँ पे चेंज होते रहेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं हर कलर का यहाँ पे लाइटें जलना स्टार्ट हो जाएंगी यहाँ पे। और इसको आप चेंज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे देखिए रेट का ऑप्शन है, आप इसे कम करेंगे तो धीरे धीरे होगा, ज़्यादा करेंगे तो मतलब ज़्यादा जल्दी जल्दी होगा। तो यहाँ पे देखिए साइकिल का है कलर वेव। तो आप यहाँ पे देखिए कलर वेव यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, डिफरेंट कलर्स आएंगे, स्पेक्ट्रम्स आएंगे। और यहाँ पे देखिए हॉरिजॉन्टल चाहिए तो हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं, वर्टिकल चाहिए तो वर्टिकल। यहाँ पे डिफरेंट सेटिंग्स हैं, पूरा सेटिंग्स मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, आप जाके चेक करके देख सकते हैं। तो हमारा थर्ड ऑप्शन है ब्रीथिंग मोड। तो ये बेसिकली बहुत ही मतलब ज़्यादा यूज़ होने वाला है ये ब्रीथिंग मोड। तो हमारा जो माउस है वो भी ब्रीथिंग मोड ही चल रहा है अभी, तो मैं दोनों को सेम ही रखूँगा। और यहाँ पे देखिए ब्रीथिंग मोड आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तो मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। आप यहाँ पे स्क्रीन पे भी देख पाएंगे कि ये कैसे काम करता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए आपको ब्रीथिंग मोड के बाद आपको देखिए स्क्रीन सैम्पलर मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर जगह पे आपका जो कीबोर्ड है वो काम करे, जैसे यहाँ पे देखिए राइट है। अब जैसे यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए राइट साइड के कीबोर्ड आपके जलेंगे, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए जैसे मिड लेफ्ट करेंगे तो आपका मिड लेफ्ट यहाँ पे काम करेगा इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए अगर मिडिल पे क्लिक करेंगे तो आपका मिडिल राइट काम करेगा। अगर आप मिड राइट पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे सैंपल देखने के लिए मिलेगा। आप जैसे जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका कीबोर्ड में भी चेंज होते रहता है। तो इस तरीके से देख पा रहे हैं आप लोग। तो मैं यहाँ पे स्क्रीन पे नहीं, स्क्रीन पे ही आपको दिखा दे रहा हूँ, सेम प्रोसेस है। अब दोनों यहाँ पे इफेक्ट्स वगैरह देख सकते हैं। अब लेफ्ट पे क्लिक करूँगा, देखिए यहाँ पे मैं लेफ्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए हमारा जो लेफ्ट है ये बेसिकली आपका ज़्यादातर गेमिंग कीबोर्ड ही मतलब जो गेम्स खेलते हैं उसी में यूज़ होता है। तो इस तरीके से आपको सेटिंग्स देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे देखिए ऑडियो विजुअलाइज़र है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑडियो विजुअलाइज़र पे तो आप यहाँ पे अपना जो बैकग्राउंड कलर है, जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं मैं रेड सेलेक्ट किया तो यहाँ पे देखिए हमारा रेड यहाँ पे जलने लगा। तो ये सब इफेक्ट्स आते हैं, तो आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको कोई की वगैरह का फंक्शन कीज़ वगैरह सेट करना है तो वहाँ पे देखिए असाइनमेंट का ऑप्शन मिलेगा आपको। आपको यहाँ पे क्लिक करना है, असाइनमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप कोई भी कीज़ को कौन सा मतलब यूज़ करना चाहते हैं आप यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन मिला है गेमिंग मोड। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि हमारा जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड का यहाँ पे देखिए मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए हमारा जो एक है ब्लॉक्ड है ये। तो ये ब्लॉक्ड होने का मतलब है आपका विंडोज़ की जो यहाँ पे की है काम नहीं करेगा। तो इसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। आप जैसे यहाँ पे देखिए अगर आप चाहते हैं ऑल्ट ना दबे गलती से आपसे तो आप ये दबा दें, कैप्स नहीं दबाना चाहते तो ये दबा दें। तो आप इस चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सिंगल कीज़ को तो कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं आप, ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं इसके। लेकिन एक हिसाब से देखेंगे तो आपको एक बजट रेंज में इतना सब कुछ फीचर दिया जा रहा है लॉजिटेक की तरफ से, तो बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। तो ये सब फीचर हैं, और भी फीचर्स देखना है। अगर मान लीजिए सेटिंग्स पसंद नहीं है तो आप रिस्टोर पे कर दें। उसके बाद हमारा जो ये है बाय डिफ़ॉल्ट रिस्टोर पे मतलब रिस्टोर पे चले जाएगा। और यहाँ पे देखिए फ्री स्टाइल का ऑप्शन है, आप यहाँ पे भी अपना आके सेट कर सकते हैं डिफ़ॉल्ट ऐड न्यू फ्री स्टाइल। आप क्लिक करेंगे तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे देखिए 5 ज़ोन कलर्स आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ज़ोन्स मिल जाएंगे, आप सेट कर सकते हैं। तो ये सब फीचर्स हैं लॉजिटेक के। अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है लॉजिटेक का किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे मेरे को फॉलो करके बात कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक और नए ऐसे ही टॉपिक के साथ।